سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا مندأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما بعده رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم ما أسبح بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر لا إله إلا أنت الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغور المعتدلين أول خلق الله خير خلق الله حبيب الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم آمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم رب محمد صل على محمد وعلى آل محمد وجز محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك ومداد كلماتك كل ما ذكره الذاكرون وكل ما غفل عن ذكره الغافلون وذل قدس هذا شاه وسيل الله صلى الله عليه وسلم ان كما مذموم کا مذاکرہ چل رہا ہے اللہ ہم سب کو اس مضمون کی برکت سے اپنی معرفت اپنی محبت اور پھر اپنی معرفت اور اپنی محبت کی برکت سے ہر موقع کی سنت اور دعائیں پڑھنے کا اہتمام نصیب فرمائے تو بشری تقاضوں میں سے اور ہمارے لوازمات میں سے ایک تقاضا جو روزانہ ہم کو پیش آتا ہے وہ ہے رات کو سونا اور صبح کو اللہ کے فضل سے بیدار ہونا یہ سونا تو بالکل غفلت ہی غفلت ہے مگر یہی سونا اور نیند جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو جائے دعائیں اور ذکر کرتے ہوئے انسان سو رہا ہو اور پھر خاص کر وضو کر لیا ہو طہارت کی حالت ہو تو درود علی نور اور پھر صبح اٹھ کر جو دعائیں پڑھنا ہے وہ دعائیں پڑھ کر اٹھ رہا ہو تو حضرت شاہ وسیع اللہ فرماتے ہیں کہ جب اس کا سونا اور اس کا بیدار ہونا سنت کے ساتھ ہوا ذکر کے ساتھ ہوا تو درمیان میں جو وقت گزرا یہ سب سنت میں گزرا اور یہ سب کا سب انشاءاللہ عبادت اور اللہ کے تقرب کا اجر و ثواب کا اور ایمان میں زیادتی اور بڑھنے کا انشاءاللہ ذریعہ ہوگا کس لیے کہ ہمارا کنیکشن اللہ سے ہو گیا ہے تعلق اور نسبت اللہ کے ساتھ ہم نے قائم کر لی ہے اور طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار کیا سنت طریقے کے مطابق سنت کی نیت سے
तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आली के साथ भी हमारी एक नस्बत कायम हो गई। लिहाजा इस सुन्नत और नस्बत की बरकत से फिर ये हमारा सोना और नींद गफलत नहीं बल्कि ज़िक्र इंशाअल्लाह होगा। चुनांचे सोने से पहले के जो मसनून तरीक़े हैं, दुआएँ हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सबको मालूम है, बहुत सारी दुआएँ हैं और बहुत सारे अज़कार हैं, लेकिन मुख्तसर बिल्कुल सोने से पहले अगर हम वुज़ू कर लें, मिसवाक कर लें, मिसवाक एक होता है टूथब्रश और एक होता है मिसवाक। टूथब्रश भी मजबूरी के वक्त में, जबकि इंसान की आदत नेचुरल मिसवाक करने की होती है, और किसी वक्त में उसके पास मिसवाक ना हो और फिर मिसवाक की नीयत से टूथब्रश इस्तेमाल कर ले तो इंशाअल्लाह सुन्नत अदा हो जाती है। हज़रत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह वगैरह ने इसकी वजाहत और सराहत की है, लेकिन ये उसी वक्त है जबकि उसकी आदत नेचुरल मिसवाक की हो, और किसी वक्त ना हो तो फिर ये चीज़ें सुन्नत की और मिसवाक के कायम मुकाम हो जाती है। लेकिन अगर कोई सिर्फ़ और सिर्फ़ टूथब्रश ही को इख्तियार किए हुए हो और मिसवाक को बिल्कुल कभी उसने इख्तियार ना किया हो और तवज्जो भी ना हो तो फिर ज़रा मुश्किल है। इसलिए असल चीज़ जो मिसवाक है नेचुरल लकड़ी की, इंसान उसको ज़रूर इख्तियार करे, सुन्नत वही है। और ना होने की सूरत के अंदर फिर आपका उंगली भी मिसवाक के कायम मुकाम हो जाती है, फिर ये टूथब्रश भी इंशाअल्लाह मिसवाक के कायम मुकाम हो जाती है। इसी के असल तबीयत तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे दिल की नीयत तो मिसवाक की है, लेकिन मजबूरी है इस वक्त मौजूद नहीं है, तो इंशाअल्लाह मजबूरी के वक्त में वो चीज़ें भी कायम मुकाम। तो रात को सोने से पहले तमाम हमारे भाई बहन टूथब्रश करते हैं, करना चाहिए, ज़रूर करना चाहिए। जितना हम अपने दांतों की सफाई करके सोते हैं और दांतों का ख्याल करते हैं, ये भी शरीयत के ख़िलाफ़ नहीं है। शरीयत ने भी सेहत की हिफाजत का अल्हम्दुलिल्लाह हुक्म भी दिया है और उसका तरीक़ा भी बतलाया है। तो ये सेहत की हिफाजत के लिए, दांतों की हिफाजत के लिए हम दांतों की सफाई करने के लिए टूथब्रश पेस्ट इस्तेमाल करते हों तो बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल उसके अंदर गुंजाइश है। अलबत्ता ज़रा सा उसके अंदर ये ख्याल कर लें, टूथब्रश भी हम इस्तेमाल कर लें और आखिर में मिसवाक कर लें, आखिरी हमारा अमल मिसवाक का हो, ताकि सुन्नत के मुताबिक हमारे दिन के ये अमाल पूरे हो रहे हों। तो पहले टूथब्रश कर लें, टूथब्रश कर लें, अच्छी तरीके से सफाई जो करने की आदत है उसको कर लें, और फिर उसके बाद सुन्नत की नीयत से ख़ासकर अपने पास हमेशा घर के अंदर मिसवाक रखें, जहाँ हम वज़ू करते हों वहाँ मिसवाक रखें। एक मिसवाक अगर हमारा पॉकेट के अंदर भी रहे, कभी बाहर हम हैं और वज़ू की ज़रूरत पेश आ गई, नमाज का टाइम हो गया, तो अगर हमारे पॉकेट के अंदर मिसवाक होगा तो हमारी बाहर की दुनिया के अंदर, बाहर के हालात के अंदर जब कभी हमको वज़ू की ज़रूरत पेश आएगी तो इंशाल्लाह वो वज़ू भी मिसवाक के साथ हो जाएगा। तो एक मिसवाक हमारा वज़ू की जगह पर हो घर पर, एक मिसवाक हमारे साथ पॉकेट के अंदर भी हो, तो इंशाल्लाह फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। तो आखिर के अंदर रात को मिसवाक कर लें, फिर उसके बाद जब अपने बेड के ऊपर आए तो बेड पर आने के बाद मुख्तलिफ़ दुआएँ हैं, मुख्तलिफ़ आमाल हैं। उनमें एक बहुत मशहूर अमल ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने से पहले कुल हुवल्लाहु अहद, कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक और कुल अऊज़ु बिरब्बिन नास, ये तीन सूरतें, और एक रिवायत के मुताबिक कुल या अय्युहल काफिरून को भी शामिल कर लें। तो ख़ासकर ये तीन सूरतें सूरह इख़लास, सूरह फलक और सूरह नास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, और तीनों सूरतों को पढ़ने के बाद अपने हाथ मुबारक के ऊपर फूंक मारते थे, दम करते थे करके, और उसको अपने पूरे जिस्म के ऊपर से शुरू फरमाते थे, और जहाँ जहाँ तक आपका हाथ मुबारक पहुँच सकता था अपने हाथ को फेरते थे। एक मरतबा हुआ, दूसरी मरतबा में इसी तरीके से, और तीसरी मरतबा जब ये तीनों सूरतें पढ़ते थे तो ज़रा सा हाथ में थुक थुक थुक, बहुत थूकना नहीं है लेकिन ज़रा सा कुछ असरात आ जाए हाथ के ऊपर, फिर उसके बाद अपने हाथ मुबारक को अपने पूरे जिस्म में अथर के ऊपर फिराते थे। ये अमल करने का मौका मिल जाए करे और इसकी आदत डाल लें तो बहुत बरकत की चीज़ है। सूरह काफिरून को भी हम साथ मिला लें, कुल या अय्युहल काफिरून, तो एक अमल ये है। और एक अमल हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने अपने नूर नज़र लख्त जिगर, आपके सबसे ज़्यादा महबूब
और सबसे ज़्यादा जिससे मोहब्बत थी आपकी सबसे छोटी बेटी हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, उनका पूरा वाक़िया अबू दाऊद शरीफ के अंदर बड़ी तफसील से आता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने पूरा उनका वाक़िया बयान किया कि वो घर के अंदर अपने तमाम कामों को अंजाम देती थी, घर में झाड़ू देना, होवर करना आज के अतबार से, और घर के अंदर खाना पकाना। तो फरमाते हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला, उसकी वजह से उनके कपड़े मेले रहते थे, धूल वगैरह जैसे इंडिया में होता है, यहाँ तो खैर धूल वगैरह का सवाल नहीं है, लेकिन इंडिया में वहाँ के माहौल में धूल होती है घरों में, झाड़ू दी जाए तो कपड़ों पर उसका असर आता है, तो कपड़े मेले हो जाते हैं जल्दी। हाथ के ऊपर खुद चक्की चलाती थी, उसकी वजह से हाथों पर उसका असर था। खुद पानी भर कर लाती थी मशकीज़े के अंदर, तो गर्दन पर और सीने के ऊपर उसका असर था। बहरहाल ये तमाम काम खुद अंजाम देती थी। इत्तेफाक से हज़ाली रज़ी अल्लाह तआला को मालूम हुआ कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास कुछ ग़ुलाम बांदियाँ आई हुई हैं, और जब आपके पास ये ग़ुलाम बांदियाँ होती तो आप तकसीम फरमा देते थे हज़रात सहाबा और सहाबियात में। तो सैयदना अली रज़ी अल्लाह तआला ने अपने ज़ौजा मोहतरमा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला से फरमाया कि तुम भी चले जाओ, तुमको भी एक घर के अंदर बांधी काम करने वाली मिल जाए तो तुम्हारे कामों के अंदर सहूलत हो जाएगी। चुनांचे सैयदा फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला तशरीफ़ लाई। इत्तेफाक़ से वहाँ कुछ लोग मौजूद थे नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ बातों में। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला बहुत ही ज़्यादा शर्म हया और बहुत ही ज़्यादा तबीयत के ऊपर हया का गलबा था, अपनी बात कह नहीं सकी और ऐसे ही तशरीफ़ ले आई। हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि हज़रत फ़ातिमा तशरीफ़ लाई थी, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद तशरीफ़ लाए। जब फारिग हो गए और रात का या जिस वक्त का रात ही का वक्त होगा तशरीफ़ लाए, फरमाते हैं कि हम अपने बेड में जा चुके थे अपने बिस्तर के ऊपर, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो मैं उठने लगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि नहीं, ठहरे रहो, अपनी जगह पर उठने की ज़रूरत नहीं है। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। पूछो भाई क्या बात थी, क्या बात थी? दो तीन रिवायतें अबू दाऊद शरीफ़ में, उन तमाम का खुलासा है। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला उस मौके के ऊपर भी हया की वजह से, शर्म की वजह से अपनी बात बता नहीं सकी कि मेरे आने का मकसद क्या था। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैं खुद आगे बढ़ा और मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बात ये थी, इस वजह से ये आई थी कि वो घर में काम करती हैं, ये है ये है ये जो हालात थे बयान की, तो मैंने खुद कहा था कि तुम चले जाओ। तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ठीक है, आप तशरीफ़ लाए थे लेकिन वो बांदिया ग़ुलाम तो मैं तकसीम कर चुका हूँ, अब तो मेरे पास कुछ है नहीं, लेकिन उससे बेहतर मैं तुमको एक अमल बतलाता हूँ, उससे बेहतर। और फिर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यही तस्बीह फ़ातिमी, इसी नस्बत से उसका नाम तस्बीह फ़ातिमी है, कि तुम 33 मरतबा 33 टाइम सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह सुबहानअल्लाह, और फिर 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर, या 33 मरतबा अल्लाहु अकबर और आखिर में ला इलाहा इल्लल्लाह चौथा कलमा एक मरतबा। ग़ालिबन इसमें इस रिवायत के अंदर 34 मरतबा अल्लाहु अकबर वल्लाहु अलम, खैर जो भी सूरत हाल हो तो 100 मरतबा ये हो जाएंगे ये तीन कलिमात। तो तीन कलिमात 33 33 33 33 मरतबा और 100 का आदत पूरा करने के लिए ला इलाहा इल्लल्लाह, या एक रिवायत के मुताबिक 33 33 मरतबा सुबहानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा 34 टाइम अल्लाहु अकबर, ये पढ़ लिया करो, ये तुम्हारे लिए ये ग़ुलाम बांदी से बेहतर है। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा इस पर खुश हो गए, फरमाया कि ठीक है, हमारे लिए आप फरमाना बेहतर है, बहुत बेहतर है। वो हज़रात तो आखिरत के तालिब थे। इस पर शुरा हदीस ने फरमाया है कि ये क्यों बेहतर से, क्या था इसके अंदर राज क्या था, और इस पर ये दोनों हज़रात बिल्कुल मुतमईन हो गए। वजह ये थी, एक वजह ये बयान फरमाई कि ग़ुलाम बांधी अगर तुमको मिलती उससे तुमको दुनिया का कुछ नफ़ा हासिल होता, तुम्हारे कामों में कुछ सहूलत हो जाती, लेकिन आखिरत के अंदर उसमें कोई अजर नहीं था। और ये तस्बीह तुम पढ़कर सोओगी तो इंशाल्लाह सुम्मा इंशाल्लाह, शुर्रा हदीस से लिखा है कि इस तस्बीह की बरकत से, अल्लाह के ज़िक्र की बरकत से हमारे घर की माँ बहनों के लिए बहुत मुफीद बात है कि घर में सुबह से शाम तक काम करते हुए थक जाती हैं और थकन हो जाती है,
इंशाअल्लाह सोने के वक्त में इस तस्बीह की पाबंदी की बरकत से अल्लाह ताला अपने कुदरत से, अपने फजल से, अपनी रहमत से उनके थकन को दूर फरमा देंगे, तो ज़ाहिर एतबार से भी नफ़ा हुआ, थकन दूर हो जाएगी और आखिरत का जो अजर सवाब है वो मुस्तकिल रहा। लिहाजा इसमें दुनिया का भी फ़ायदा इंशाअल्लाह होगा और आखिरत का भी फ़ायदा होगा। तो ये तस्बीह फ़ातिमी भी एक बहुत बड़ा अमल है। सैयदना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको ये अमल बतलाया, किसी रात के अंदर भी ये अमल मुझसे नहीं छूटा सिवाय एक रात के, कि रात को इब्तिदा में नहीं पढ़ सका मैं, वो पूरा एक वाक़िया है, और आखिर में मुझको याद आया मशगूलियत की वजह से और बिज़ी होने की वजह से याद नहीं रहा। बाद में मुझको बहुत देर के बाद, रात गुजरने के बाद, कुछ वक्त गुजरने के बाद याद आया, तो उस वक्त मैंने वो तस्बीह पढ़ ली। तो वह हजरात पाबंदी और किसी अमल के ऊपर मुदावमत इख्तियार इस तरीके से फरमाते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात इरशाद फरमा दी पूरी ज़िंदगी के लिए उसको इख्तियार कर लिया। अल्लाह पाक मुझको भी और आपको भी ये जज्बा अता फरमाए, ये शौक़ अता फरमाए कि हमारे सामने भी कोई दीन की बात आ जाए, अगर अमल में नहीं है तो फौरन अमल की नियत कर लें, अमल में है तो अल्लाह का शुक्र अदा करें और फिर उसको खैरुल अहब्बुल आमाल अदवमुहा। नबी करीम ने फरमाया हदीस के अंदर, बेहतरीन वइन कल्ला, बेहतरीन अमल और महबूब अमल वो है जो हमेशा मुदावमत के साथ किया जाए, अगरचे वो थोड़ा अमल हो, थोड़ा अमल है लेकिन मुदावमत के साथ हमेशा उसकी पाबंदी करते रहें और करते रहें, तो ये अल्लाह सुबहान तआला को बहुत महबूब है। कभी जोश आ गया, एक दिन बैठ गए, दो दिन बैठ गए, फिर बाद में छोड़ दिया, ये मुनासिब नहीं है। खैर वो भी अमल किया, उसका सवाब मिलेगा, लेकिन बेहतरीन तरीक़ा वो है कि जिस पर मुदावमत की जाए, चाहे थोड़ा अमल हो। तो बहरहाल ये तस्बीह फ़ातिमी भी सोने से पहले का एक अमल है। हमारी माँ बहनें भी, हम भी पाबंदी से इस पर अमल की आदत डाल लें तो इंशाअल्लाह इसके बड़े फ़वाइद हैं और बड़े बरकात और अनवारात हैं दुनिया में भी और आखिरत में भी। फिर इंशाअल्लाह और बातें जो हैं, दूसरी दुआएँ हैं, उसका तज़किरा होगा। अल्लाह पाक हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए, यकीन के साथ और पूरे इत्मीनान के साथ और शरह सदर के साथ इन बातों को अपनी ज़िंदगी में सुन्नत की नियत से इख्तियार करना हमारे लिए आसान फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। सुभानअल्लाह बिहम्दिही, सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, व नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तग़फिरुका व नतूबु इलैक, व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व अला आलिही व असहाबिही व अज़वाजिही व अत्बाही अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बिरहमतिका या